आज हमको रोटर चलाने का काम मिलता है, लेकिन हमारा नो ब्रेक स्टार्ट ही नहीं होता है, जिसकी वजह से हमको टोचन बांध के खींचना पड़ता है और बैटरी भी बदलना पड़ता है, जिसमें हमारा काफी ज्यादा टाइम खराब हो जाता है। हम अपने नो ब्रेक में घर से रोटर लगाकर निकल चुके थे, लेकिन रास्ते में हमारा ट्रैक्टर बंद हो जाता है और रोटर भी नीचे टिक जाती है, जिसकी वजह से अब हम इसको धक्का लगाकर भी स्टार्ट नहीं कर पाते, तो हम दूसरा ट्रैक्टर बुलवा लेते हैं इसको खींचने के लिए। जिस ट्रैक्टर को हमने खींचने के लिए बुलवाया था उसमें अभी कल्टीवेटर लगा हुआ था, तो हम उसी में सांकड़ को बांध देते हैं। जैसे ही हम अपने नो ब्रेक को सांकड़ बांध के खींचने लगते हैं तो उसकी रोटावेटर जमीन में घिसटने लगती है, जिसकी वजह से सांकड़ टूट जाती है और हमारा नो ब्रेक बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ पाता है। इस चीज से हम परेशान होकर दूसरी बैटरी का इंतजाम करने लगते हैं। फिर हम दूसरी बैटरी ले आते हैं और अपने नो ब्रेक को स्टार्ट करने लगते हैं। कुछ देर बाद हमारा नो ब्रेक स्टार्ट हो जाता है, लेकिन हम काफी ज्यादा लेट हो चुके थे। हमको रात होने से पहले पूरे 15 बीघा जमीन में रोटर को चलाना था। हमारे नो ब्रेक में 16 के टायर लगे हुए थे, जिसकी वजह से रोटावेटर काफी ज्यादा धीरे धीरे चल रहा था और हमको काफी ज्यादा टाइम लग रहा था, और हमारा ट्रैक्टर काफी ज्यादा धीरे चल रहा था और रोटावेटर में भी समस्या आ रही थी। हमारा नो ब्रेक आज इतनी ज्यादा धीरे चल रहा था, हमको लग नहीं रहा था टाइम से हमारा काम पूरा हो पाएगा। इस चीज से हम काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। लगातार 8 घंटे तक रोटर चलाकर हमारा सारा काम हो चुका था और अंधेरा भी नहीं हुआ था। फिर हम नो ब्रेक को लेकर घर चल देते और मैं अपनी गाड़ी को लेकर घर चल देता हूँ और मेरे आगे चल रहा था हमारा नो ब्रेक और आज का काम हमारा हो चुका था। फिर मैं अपने खिलान में आ जाता हूँ, क्योंकि हमको ये पाइपों को उतारना था, तो बिना देर कर हम सारे पाइपों को उतार देते और हालत भी काफी ज्यादा खराब हो जाती है। आज मैं काफी ज्यादा थक जाता हूँ, लेकिन सारा काम हो गया था। जय श्री सीताराम।